तो आपको क्या खाना है इससे ज़्यादा ज़रूरी है कब खाना है और कितना खाना है। तो एक टाइम है, मैं हमेशा बोलता हूँ 8-12-4-8। 8 बजे ब्रेकफास्ट करो, 12 बजे लंच करो, शाम को 4 बजे स्नैक्स ले लो कुछ भी हल्का, रात को 8 बजे खाना खाओ। अब ये कहोगे ये टाइम सेट नहीं बैठता, इस टाइम के आसपास क्या कर सकते हो वो कर लो आप, उससे भी रिजल्ट आ जाएगा। मीन्स आप कहते हो सर 10 बजे ऑफिस से मैं फ्री होता हूँ, 8 बजे तो मैं खा नहीं सकता, तो 10 बजे खा सकते हो? हाँ सर 10 बजे खा सकता हूँ। तो आप एक काम करो, 11:30 मत बजवाओ, 10 बजे आप खा लो। बच्चा स्कूल से आता है, आप कह रहे हो सर 12 बजे, आप कह रहे हो बच्चा तो 3 बजे आता है स्कूल से, बच्चा कैसे खाएगा? तो 3 की जगह 4:30 मत बजवाओ कि मैं कपड़े धो रही हूँ, तू तब तक फ़ोन चला ले, थोड़ी देर में खाना देती हूँ। नहीं, पहले हाथ मुँह धुलाओ, खाना खिलाओ। अगर टाइम के नज़दीक आ जाओगे, एक काम कि 8-12-4-8 टाइम सेट करने की कोशिश करना।